प्रेगनेंसी के दौरान खांसी का सिरप लेने से पहले डॉक्टर की सलाह जरूरी है। कुछ सिरप सुरक्षित हो सकते हैं, लेकिन कई में ऐसे तत्व हो सकते हैं जो गर्भवती महिला या शिशु के लिए हानिकारक हों। प्राकृतिक उपाय जैसे शहद, अदरक का रस या गर्म पानी पीना बेहतर विकल्प हो सकता है। बिना डॉक्टर के परामर्श के कोई भी दवा न लें। ध्यान दें, शिशु की सुरक्षा के लिए हमेशा चिकित्सक से संपर्क करें।